Hello student, today we have been given a question from sound intensity in decibels concept, and the question says that in the phenomenon of interference of sound by two coherent sources, if difference of intensity at maxima to intensity at minima is 20 decibel, then the ratio of intensity of the two sources is options are 121 by 81, 11 by 9, 101 by 99 and 10 by 1. सो हम इस क्वेश्चन को देखेंगे। इसमें हमें बोला गया है कि इंटरफेरेंस ऑफ साउंड के फेनोमेनन में दो कोहेरेंट सोर्सेज के द्वारा अगर डिफरेंस ऑफ इंटेंसिटी एट मैक्सिमा एंड इंटेंसिटी ऑफ मिनिमा इज 20 डेसिबल, तो रेशियो ऑफ इंटेंसिटी ऑफ टू सोर्सेज कितना होगा। सो वी विल फर्स्ट से व्हाट्स गिवन इन द क्वेश्चन। वी हैव बीन गिवन आई मैक्स माइनस आई मिन इज 20 डेसिबल। आई मैक्स और आई मिन के बीच 20 डेसिबल का इन अंतर है, मतलब डिफरेंस है। ओके, और नेक्स्ट चीज हमें दिया गया है कि दोनों सोर्सेज आर कोहेरेंट, इंटरफेरेंस ऑफ टू कोहेरेंट सोर्सेज। ये कब हो रहा है? जब इंटरफेरेंस ऑफ टू कोहेरेंट सोर्सेज और हमें i1 बाई i2 का वैल्यू निकालना है, रेशियो ऑफ इंटेंसिटी ऑफ टू सोर्सेज। सो वी विल सॉल्व दिस क्वेश्चन इन स्टेप 1। हम देखेंगे इन स्टेप 1 हम देखेंगे कि 20 डेसिबल का मतलब क्या होता है। 20 डेसिबल का मतलब ये होगा कि I max by I min will be equal to 100 times 20 decibel clearly mean that the Imax is 100 times more intense than Imin। मतलब मैक्सिमा पे जो इंटेंसिटी होगा वो 100 टाइम्स ज़्यादा इंटेंस होगा देन मिनिमा पे जो इंटेंसिटी होगा। सो ये 20 डेसिबल का मीनिंग होता है। सो फ्रॉम अब आई मैक्स क्या होगा? आई मैक्स जो होगा वो होगा रूट अंडर I1 प्लस रूट अंडर I2 द होल स्क्वायर, और वैसे ही आई मीन जो होगा वो होगा रूट अंडर I1 प्लस माइनस रूट अंडर I2 द होल स्क्वायर। ये होगा 100 के इक्वल, और रूट अंडर I1 प्लस रूट अंडर I2 बाई रूट अंडर I1 माइनस रूट अंडर I2 द होल स्क्वायर, ये 100 के इक्वल होगा। अब यहाँ पे स्क्वायर रूट लेंगे बोथ द साइड, तो हमारे पास आएगा रूट अंडर I1 प्लस रूट अंडर I2 बाई रूट अंडर I1 माइनस रूट अंडर I2। ये दोनों ये 10 के इक्वल होगा, स्क्वायर रूट ले लिए हैं बोथ द साइड, और हमारे पास होगा रूट अंडर I1 प्लस रूट अंडर I2 इज इक्वल टू 10 टाइम्स रूट अंडर I1 माइनस 10 टाइम्स रूट अंडर I2, और यहाँ से हमारे पास होगा 11 टाइम्स रूट अंडर I2 इज इक्वल टू 9 टाइम्स रूट अंडर I1, और यहाँ से हमारे पास होगा I1 बाई I2 रूट ओवर I1 बाई I2 इज इक्वल टू 11 बाई 9, और I1 बाई I2 का जो हमारा रेशियो आ जाएगा यहाँ से, ये हमारे पास आएगा 121/81। सो हमारा रेशियो ऑफ इंटेंसिटी ऑफ टू सोर्सेज कितना आएगा? 121/81, which is option A. I hope you all understand it well. Thanks. Please subscribe to Melvano YouTube channel.